हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज है संडे और हमारे यहाँ गोवा में आप देख सकते हैं हम संडे की पूजा करते हैं श्रावण महीने में। चलो आपको दिखाते हैं। हाय, गोवा में हम संडे का इस तरह पूजन करते हैं। देखो, मैंने तरह तरह के फूल लिए हैं और पत्तियाँ लिए और इस तरह से हमने यहाँ इसका पूजन किया है। इसका मतलब यही है कि हमें नेचर का रिस्पेक्ट करना चाहिए और हमें जो भी हमें कुदरत ने फूल पौधे जो भी दिए उनका हमें रक्षण करना चाहिए। यही मैसेज हम संडे के थ्रू देते हैं। बाय।